तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo Y300 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo Y300 5G का आवाज़ काफ़ी बढ़ जाएगा। और भी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊंगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपन Vivo Y300 5G की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग्स में, मोबाइल के सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे पहले साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको दूसरा सेटिंग क्लिक करना है, यहाँ पर शॉर्टकट एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एसेबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एसेबिलिटी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑडियो एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। अब आपको मोनो ऑडियो सेटिंग मिल जाएगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका वॉल्यूम बहुत ही बढ़ जाएगा, तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना। इसको करने से आपका Vivo Y300 5G का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो चलिए तीसरा सेटिंग बताता हूँ। अब आपको आने पर अबाउट फ़ोन में, उसके बाद यहाँ पर आने पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। अब आपको बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा, जो कि आपको यह सिस्टम पर मिलेगा। उसके बाद नीचे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना। अब आपको इसमें नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। इस सेटिंग को करने के बाद आपका Vivo Y300 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो या साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। और दोस्तों यदि आप अपन Vivo Y300 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं।